بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الموت جسر يوصل الحبيب إلى الحبيب صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللہ پاک نے اس کائنات میں انسان کو ایک محدود زندگی دے کر بھیجا ہے, بہت زیادہ بھی ہو جائے لیکن بہرحال اس کائنات میں کوئی ایسا انسان بشر نہیں کہ جس کو ہمیشہ اور دائمی رہنا ہو. ایک دن ضرور اس طرح دنیا میں آتا ہے کہ آنے والے کو انسان خود اپنے ہاتھوں سے لے جا کے قبر میں دفن کر کے آ جاتا ہے, اور آنے میں تو انسان کی ایک ترتیب ہے لیکن جانے کی ترتیب نہیں. دیکھیں نا, انسان کہتا ہے نا آپ کتنے بھائی ہیں, تو آپ کہیں گے بھائی ہم تین بھائی ہیں, چار بھائی ہیں, دو بھائی ہیں. اچھا کون سے والے بڑے ہیں, کون سے والے چھوٹے ہیں, تو وہ کہیں گے جی یہ بڑے ہیں, یہ پھر درمیانے ہیں اور میں چھوٹا ہوں. معلوم ہوا کہ انسان کی دنیا میں آمد تو ترتیب پر ہے کہ جو پہلے آیا وہ بڑا کہلائے گا, جو بعد میں آیا وہ درمیانہ, جو سب سے آخر میں وہ چھوٹا. لیکن میرے عزیزوں, دوستوں, بزرگوں, جانے میں یہ ترتیب نہیں. اس لیے کتنی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بڑے حضرات موجود ہوتے ہیں, چھوٹے چلے جاتے ہیں, دادا دادی نانا نانی زندہ ہوتے ہیں, پوتے نواسے چلے جاتے ہیں. تو یہ دیکھنے کے لیے حادثے کی ضرورت ہے. کتنے لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں, بالکل صحیح سالم, لیکن اللہ کی شان تھوڑی دیر بعد آپ کو خبر آئے گی کہ جی وہ تو دنیا سے رخصت ہو گئے, انسان کو پتہ بھی نہیں ہے اپنی موت کا. تو ہر انسان اپنے آپ کو اس آنے والی حقیقی, اس ابدی, اس دائمی زندگی کے لیے ہر لمحے تیار رکھے. ہم بالکل تیار ہو, جیسے آج انسان کو کہا جائے بھائی کل آپ کو ساری فائلیں ڈاکیومنٹیشن لے کر فلاں آفس جانا ہے, سارا ریکارڈ چیک ہوگا, ایک ایک چیز چیک ہوگی, تو ہم کتنا پریشان ہوتے ہیں اس کی ورکنگ کرتے ہیں, ایک ایک فوٹو کاپی چیک ہوتی ہے, بار بار دیکھتے ہیں, تسلی کرتے ہیں. کیوں بھائی؟ کہتے ہیں بھائی بال کی کھال اتارتے ہیں, ایک ایک چیز دیکھتے ہیں, اطمینان کے ساتھ جائیں گے, اعتماد کر کے جائیں گے, تسلی کر کے جائیں گے. یہ تو دنیا ہے. ہم اگر بغیر تیاری کے گئے, کیا ہوا, کام نہیں ہوا, دو دن لیٹ ہو جائے گا, ایک ہفتہ لیٹ ہو جائے گا. لیکن میرے عزیز و دوستو, بزرگوں, خدا نخواستہ اگر انسان کے اس دنیا سے جانے کا وقت پورا ہوا اور ہم بغیر تیاری کے چلے گئے اور آنکھ کھلی قبر کے اندر جب فرشتے پہنچ چکے تھے, اس سے بڑا خسارہ اس کائنات میں انسان کے لیے کچھ بھی نہیں. آج کا یہ آپ ساتھیوں کا جمع ہونا یہاں پر, یہ کس مقصد کے لیے تھا؟ ہماری اس مسجد کے پرانے نمازی بھائی اسلم صاحب, ان کے انتقال کے موقع پر مسنون تعزیت کے لیے, ان کے ایصال ثواب کے لیے آپ حضرات جمع ہوئے. تو اب ظاہر سی بات ہے کہ آج ہم ان کے لیے جمع ہیں, کل ہمارے لیے لوگ جمع ہوں گے. ہم میں سے کون کب چلا جائے گا یہ کچھ بھی نہیں پتا ہے, لیکن انسان اس آنے والے وقت کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. اللہ سے میرا تعلق صاف ہو, میرے معاملات صاف ہو, میرا ریکارڈ صاف ہو. آج انسان کو موت سے ڈر لگتا ہے, موت کے تذکروں سے ڈر لگتا ہے, موت کی بات سے ڈر لگتا ہے.
ये क्यों है, इसकी वजह क्या है? ये मौत के तस्करे, कब्र के तस्करे, आखिरत के तस्करे, देखिए ना, इन चीज़ों में आज दिल नहीं लगता हमारा, लेकिन घंटों घंटों हम मोबाइल में लगे रहते हैं, या कोई नई चीज़ सामने आ गई उसको घंटों दे देंगे, लेकिन जहाँ पर आखिरत के तस्करे हो तो आज हमारा दिल वो होता है, कहते यार ये तो बस यही बात यहाँ पर चलती है। हमारे बड़े मामूजान हज़रत मौलाना शम्सुर्रहमान अब्बासी साहब औफूरिया मस्जिद वाले, वो अपने बयान में फरमाने लगे कि मेरे एक बहुत कदीम दोस्त थे, पुराने साथी थे मस्जिद के, अचानक मस्जिद से गायब हो गए, नहीं आ रहे थे नमाज के लिए, जुम्मे के लिए। एक अरसा बाद उनसे मुलाकात हुई तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आप तो बड़े अरसे बाद मिले, पहले तो आप हमारी मस्जिद के पांच वक्ता नमाजी थे, जुमे के नमाजी थे, बयान में पहुंचते थे, अब नहीं आते। तो कहा, उस साथी ने मुझे जवाब दिया, कहा कि इमाम साहब मैं जब भी आता हूँ आपके बयान का मौजू एक ही है कि मरने के बाद ये होगा, कब्र में ये होगा, आखिरत में ये होगा, बस ये बातें दिल को नहीं लगती। यानी अंदाज़ा लगाएं कि आज इंसान उस आने वाली हकीकी और एक अबदी हकीकत से आंखें चुरा रहा है जो हमारे सर पे खड़ी है। इसलिए तैयारी, इंसान हर वक्त इस तरह अपनी ज़िंदगी की तरतीब बनाए, अपने मामलात, अपनी तिजारत, अपनी लेन देन, अपना कमाना, अपना खाना, आँखों का इस्तेमाल, ज़बान का इस्तेमाल, कान का इस्तेमाल, ये सारी चीज़ें इससे पहले इंसान सोच ले कि एक एक चीज़ महफूज हो रही है उसका हिसाब देना है, साफ़ सुथरी ज़िंदगी। फिर जब इंसान दुनिया से जाता है तो ये खुशनसीब इंसान होता है दोस्त, खुशनसीब। हम देखते थे इनके वालिद साहब को वक्त से पहले मस्जिद आना, फजर से पहले मस्जिद नमाज पहले से बैठे हुए आखिर तक मामूलात करके जाते थे। तो अब देखे ना, जब इन्होंने आ जाके मुझे बताया कि भाई हाजी साहब फौत हो गए, तो मैंने साथियों से सबसे पहले ये बात की कि बाज़ ने पूछा भाई वो कौन से, मैंने कहा वो जो सबसे पहले मस्जिद पहुंचते थे और काफ़ी देर तक नवाफिल मामूलात में मशगूल रहते थे। देखे ना, एक इंसान का तारुफ़ ऐसे अल्फाज से हो, ऐसे कलिमात से हो कि वाकई काबिल रश्क हो। इसलिए हदीस पाक में आता है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ बैठे हुए, एक जनाजा गुज़रा, एक सहाबी ने उस जनाजे के को जब देखा कि फलां जा रहा है, तो उसने कहा कि बड़ा नेक आदमी था। दूसरे ने कहा बड़ा नेक आदमी था वाकई। तीसरे ने कहा बड़ा नेक आदमी था। तीन आदमियों ने तारीफ़ की। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वजबत वजबत वजबत। सहाबा ने पूछा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजबत का क्या मतलब, क्या चीज़ वाजिब हो गई? आपने फरमाया ये जिसका जनाजा गुजरा है इसके लिए अल्लाह पाक ने जन्नत को वाजिब कर दी। कैसे? फरमाए तीन मुसलमान जिस मरने वाले का तस्किरा खैर के साथ कर लें, ये बड़ी अजीब हदीस है, तीन मुसलमान अगर किसी मरने वाले का तस्किरा खैर के साथ कर ले, कोई कहे भाई फलां का इंतकाल हुआ, बहुत अच्छे आदमी थे यार, मस्जिद के बड़े पक्के नमाजी थे, दूसरा भी ये कहे, तीसरा भी ये कहे, आपने फरमाए तीन मुसलमान जिसके हक में गवाही दे दें, अल्लाह पाक इनकी गवाही का लाज रखते हुए उस पर जन्नत को लाजिम कर देते। ये क्या है? साफ सुथरी ज़िंदगी। अब खुदा न खास्ता मेरी ज़िंदगी का रुख ही गलत है, ज़िंदगी ही टेढ़ी गुजार रहा हूँ, लोगों के भी दिल दुखाता हूँ, माँ बाप को भी नाराज़ किया हुआ है, बीवी बच्चों की भी रोज़ पिटाई करता हूँ, दुकान जाके मुलाजमीन को अलग परेशान करता हूँ, कमाने में हलाल हराम मकरूह मुश्तबे की कोई तमीज़ नहीं, फ़र्क नहीं, नमाजों की नमाजें कज़ा हो रही है, ज़ाया हो रही है, मुझे कोई टेंशन नहीं है उसकी। तो अब जाहिर सी बात है कि अब ऐसा शख्स दुनिया से जाएगा तो कौन तस्करे खैर करेगा, कोई ज़िक्र खैर नहीं होगा। हमारी इस ज़िंदगी के रोज़ो शब
इस ज़िंदगी के मामूलात यकीन करें हमारे आखिरत के फ़ैसले को तय कर देते हैं। इसलिए ये तो हमारे पास मौका है, सांस की डोर चल रही है, सांस जुड़ी हुई है जिस्म से, तौबा भी कर सकते हैं, अल्लाह से माफ़ी भी मांग सकते हैं, अल्लाह को राज़ी भी कर सकते हैं, अपने मामलात को साफ करने की फ़िक्र भी कर सकते हैं, अपने नस्बत भी दुरुस्त कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे अजीज़ो दोस्तों बुज़ुर्गों, मस्जिद से, मस्जिद के माहौल से, आमाल से, नेक हलक़ों से, अल्लाह वालों की सहबत से, ज़िक्र की मजलिसों से, दावत के काम से जुड़ें। कल हम जाएँ तो कहा जाए किसका इंतकाल हुआ, भाई वो फलां साथी का। हमारे तस्करे के साथ आमाल का तस्करा आए, मस्जिद का ज़िक्र आए, नेक आमाल का तस्करा हो। और आखिरी बात, अब आप साथियों ने तिलावत की, कुरान करीम पढ़ा, अब ये कुरान करीम जाने वाले का क्या है, एक हक है, ये रस्म नहीं है दोस्तों, ये बात अच्छी तरह समझ लें। हमने ज़िंदगी के बहुत सारे कामों को उठा के रस्म व रिवाज की बींट चढ़ा दिया है। जो चीज़ माहौल में देखी ना वो चल रही है, चलो भाई हम भी कर लेते हैं, तो वो ख़राबी यहाँ तक पहुँची कि अब बहुत सारे नेक आमाल रस्म व रिवाज बन गए। ईसाले सवाब इबादत है, अमल है, मरने वाले का, दुनिया से जाने वाले का एक हक है, जो हमें ये बात समझाता है कि जिसको आप कब्र में रख कर आए हो, ये मत समझो कि कब्र में मनो मिट्टी के नीचे रख के आपका रिश्ता ख़त्म हो गया। नहीं नहीं नहीं, रिश्ता तो ख़त्म हो ही नहीं सकता, लेकिन जाने वाला अपने पीछे वालों पे एक हक छोड़ के चला जाता है। और वो हक क्या है कि अब हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम उस मरहूम के लिए, अपने बड़ों के लिए जो दुनिया से चले गए, वालिदैन है, बड़े हैं, असातिज़ा है, बुज़ुर्ग है, ख़ानदान वाले हैं, पूरी उम्मत मुस्लिमा है, उनका हक ये होता है कि उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा ईसाले सवाब हो, ईसाले सवाब हो। आपने जैसे अभी तिलावत की ना, मैंने अर्ज़ की ये रस्म नहीं कि हम कहें कि भाई चूँकि आज तीसरा दिन था या दूसरा दिन था, चलो भाई आज जमा हो गए ख़ानदान वाले, कुरान पढ़ लिया, फिर क्या होगा, फिर छुट्टी हो गई, फिर अगली किसी मैयत पे जमा होंगे। हम इस तरतीब पे आ गए। ईसाले सवाब तो एक हक है। हमने अपने असातिज़ा से, बुज़ुर्गों से सुना, कितने बड़े पाक लोग होते हैं दोस्तों, फरमाते थे हर नमाज के बाद हम एक दफ़ा सूरह फातिहा, तीन मरतबा सूरह इखलास पढ़ते हैं। अब देखिए तीन से चार मिनट का काम है, एक मरतबा सूरह फातिहा पढ़ी, तीन दफ़ा सूरह इखलास पढ़ ली, और इसको सबसे पहले ईसाले सवाब करे जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुबारक को आपकी कब्र मुबारक में, सबसे पहले आपका हक है उम्मत पे, उनको करे, और फिर हुजूर अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम के वसीले से पूरी उम्मत मुस्लिमा को ईसाले सवाब करे, और फिर आखिर में आप जिसको ख़ास तौर पे करना चाहते हैं उनका ज़िक्र करें। तो उलमा ने लिखा है इसके ज़िमन में, ये बहुत अहम मसला है कि एक मरतबा फातिहा, तीन मरतबा इखलास पढ़ने वाला ये न समझे कि ये ईसाले सवाब उम्मत में टुकड़े टुकड़े होकर तकसीम होगा। नहीं नहीं, ये तो अल्लाह की शान करीमी के ख़िलाफ़ है। अल्लाह पाक क्या करते हैं, हर मरहूम को, जितने इस उम्मत के मुसलमान थे, हुजूर के वसीले से जो ईसाले सवाब होता है, हर मरहूम मुसलमान को उस फातिहा और तीन इखलास का पूरा सवाब अता फरमाते हैं। ये कितना आसान है। तो इसकी नियत तो सब करें, इसको अपने मामूलात का हिस्सा बनाएं। बाकी औलाद पर, करीबी रिश्तेदारों पर हक होता है, वक्तन फवक्तन उनकी कब्र पे हाज़िरी दें। ख़ास तौर पे हदीस में जुमे के दिन का ज़िक्र आता है कि जुमे के दिन इंसान असर की नमाज के बाद जाए, मरहूम की कब्र पे हाज़िरी दे, उनके लिए ईसाले सवाब करे। फरमाया अगर औलाद से ज़िंदगी में कोई कमी कोताही हो गई, लेकिन ये औलाद तीन जुमे मुतवातिर उनकी कब्र पे जाके उनके लिए ईसाले सवाब करेगा, इसने मरहूम वालिद का, वालदा का हक अदा कर दिया। सब साथी नियत करते हैं इंशाअल्लाह, अल्लाह पाक सही अमल की तौफीक नसीब फरमाए।
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وآله وأصحابه أجمعين يا الله يا أرحم الراحمين ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہراً باطناً ہر طرح کے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ آنے والی حقیقی زندگی کی صحیح تیاری کی توفیق نصیب فرما دے یا اللہ قبر کی آخرت کی بھرپور تیاری کی توفیق نصیب فرما دے کلمے والی زندگی اور کلمے والی موت یا اللہ نصیب فرما دے یا اللہ بے ایمانی سے کلمہ پاک سے محرومی سے ہم سب کی حفاظت فرما دے یا اللہ عذاب قبر سے عذاب حشر سے قیامت کے دن کی ذلت اور رسوائی سے ہم سب کی حفاظت فرما دے بھائی اسلم صاحب جن کا انتقال ہوا ہے ان کے حق میں دعا فرمائے اللہ ان کی کامل مغفرت فرما دے اللہ ان کے درجات کو بلند فرما دے ان کے سیئات کو اللہ پاک حسنات میں مبدل فرما دے اور جتنے مرحومین مرحومات دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک سب کی مغفرت فرما دے ہم سب کا خاتمہ بالایمان و بالخیر نصیب فرما دے ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے فضل و رحمت سے اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دے وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک۔